सभी दोस्तों को नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल ऑल DTH सॉल्यूशन पर। जैसा कि आप लोग काफ़ी दिन से काम सीख रहे हैं और जो भी मुनासिब फॉल्ट होता है आपको बताया भी जाता है, उसी हिसाब से आज भी 2028 अली वाले कार्ड की ही बात करूंगा। मेरे पास बिल्कुल न्यू 3 कार्ड हैं और इन 3 कार्डों में क्या क्या फॉल्ट है ये भी चेक करेंगे। लेकिन इस बार क्या होगा कि आपको फॉल्ट चेक करा के और उसमें किस वजह से फॉल्ट है वो आपको बता दूंगा। और जब भी कभी आपके पास इस तरह का फॉल्ट आए तो आप उस फॉल्ट को जब ओके कर लेंगे तो वापस इसी वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आके मुझे बताएंगे कि इस फॉल्ट के लिए हमने ऐसे ऐसे पार्ट्स को चेंज किया और हमारा कार्ड जो है वो ओके हो गया। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो और इन तीनों कार्डों की टेस्टिंग शुरू करते हैं। और आपको किस तरीके से टेस्टिंग, जो भी फॉल्ट होगा उसको किस तरीके से टेस्टिंग करना होगा या किस तरह की वोल्टेज हमें चेक करनी होगी वो सभी देखते हैं। और तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों तीनों कार्ड टेबल पे ही रखे हैं। पहले किसी भी एक कार्ड को ले लेते हैं, उसमें क्या फॉल्ट है क्या नहीं है वो जिक पे लगाएंगे और चेक करेंगे। तो मैं वीडियो की वायर पहले इसमें कनेक्ट कर देता हूं और ये पैनल का कनेक्टर और ये सप्लाई का कनेक्टर और पावर सप्लाई कर देता हूं ऑन। ये देखिए पैनल में डिस्प्ले आ चुकी है और टीवी पे कुछ भी नहीं आ रहा है। इस तरह का फॉल्ट इसमें आया हुआ है। अब इस तरह के फॉल्ट के लिए हम कैसे चेक करेंगे कि क्या फॉल्ट है क्या नहीं है, कहाँ पे कितनी वोल्टेज आएगी। तो सबसे पहले LMB पे वोल्टेज देख लें। ये देखें मीटर में मैं दिखा दूं 13.5। तो जैसा कि इसमें नो सिग्नल का फॉल्ट है तो अपना वही वोल्टेज चेक करने का तरीका बिल्कुल सेम टू सेम। जैसे हमारा यहाँ पे ऊपर वाले पॉइंट पे 0.5 आती है, ये देखिए। उसके बाद ये दोनों PF सिग्नल के लिए लगते हैं, इन दोनों पे भी देख लेते हैं। यहाँ भी देखिए 0.5 और इस दूसरे वाले पे भी देख लेते हैं, यहाँ पे भी देखिए 0.5 है। लेकिन फॉल्ट का पता लगेगा कैसे कि क्या कमी है क्या नहीं है। तो सबसे पहले केबल की वायर निकाल दें। केबल की वायर निकालने पे टीवी स्क्रीन पे दिखाऊंगा बिल्कुल जीरो हो जाएगा सारा कुछ। और जो सिग्नल वाले PF हैं इन दोनों पे मीटर की अपनी जो एनालॉग मीटर आप यूज करते हैं उसी से ही फॉल्ट जल्दी से पकड़ पाएंगे। तो सबसे ऊपर वाले पॉइंट पे लगाएंगे। तो देखिए पहले वोल्टेज दिखाऊंगा 0.5 और टीवी की तरफ करके दिखाऊंगा। कोई सिग्नल का यहाँ पे नहीं है किसी तरह का। और अब इसी हिसाब से दूसरे पॉइंट पे लगाएंगे और वोल्टेज भी देखेंगे मीटर पे और टीवी पे भी देखेंगे। और जब मीटर की मैं पिन हटाऊंगा तो ये डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा वीडियो की वायर डिस्टरबेंस कर रही है। एक पॉइंट पे सिग्नल हमारा ऊपर पहुंच जाता है और दूसरे पॉइंट पे कुछ भी नहीं आता है। तो इसमें हमारा ये वाला पॉइंट तो सिग्नल उठा रहा है और ये वाला नहीं उठा रहा है, जबकि वोल्टेज सारी बराबर है।
तो इसमें हमारा मेन आईसी चेंज करना होगा। तो इस पे लिख देंगे नो सिग्नल। नो सिग्नल के लिए NS, जो कि शॉर्ट फॉर्म है। अगर आपके पास कोई इस तरह का कार्ड आए तो उसमें आईसी बदलें। फॉल्ट ओके हो जाए तो वीडियो पे वापस आएँ, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि नो सिग्नल का फॉल्ट आया हुआ था, इसी मेथड से चेक करते हुए हमने आईसी चेंज किया और हमारा फॉल्ट ओके हो गया। तो दोस्तों पावर सप्लाई कर देता हूँ ऑफ। अब दूसरा कार्ड हम इसमें लगाएंगे। इसका तो कंफर्म हो गया कि इसमें मेन आईसी ख़राब की वजह से नो सिग्नल नहीं आ रहा। अब दूसरा कार्ड लगाएंगे। अब इसकी भी पावर सप्लाई ऑन कर देता हूं और पैनल पे दिखा देता हूं ऑन आ चुका है, टीवी पे लोगो भी आ गया है। लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो देखिए वीडियो बिल्कुल क्लियर चल रही है, रिमोट भी वर्क कर रहा है, सिग्नल भी ठीक है, सब कुछ ठीक है। तो इसमें फॉल्ट है क्या भाई? पैनल में भी डिस्प्ले है, सिग्नल भी है, तो हो सकता है साउंड का फॉल्ट हो। तो साउंड वाली कनेक्टर लगा, ये देखिए इस तरीके से साउंड का फॉल्ट है इसके अंदर। तो इसके लिए बहुत इजी बता दूं कि आपको इसमें भी आईसी बदलना होगा और साउंड के लिए एस इस पे मार्किंग मैंने कर दी है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी कार्ड में इस तरह की साउंड आए तो बिना देर किए आईसी चेंज करके देख लें और जहां तक है ये फॉल्ट ओके हो जाएगा। हमसे एक भाई ने भी कमेंट्स करके और फ़ोन करके भी हमसे ये कहा था कि भाई आप जो है ये हमें कंफर्म करें कि हम ये कैसे पता लगाएं कि मेन आईसी ख़राब है। तो आज की वीडियो में यही सब कुछ बता रहा हूं और आईसी बदल के आपको नहीं दिखा रहा हूं। आईसी बदलना आपको पड़ेगा। आप मुझे आईसी बदल के फॉल्ट ओके करेंगे और फिर मुझे कमेंट्स बॉक्स में इसका ज़रूर कंफर्म करके बताएंगे कि हाँ इस फॉल्ट के लिए हमने भी आईसी चेंज किया और हमारा फॉल्ट ओके हो गया। तो दोस्तों इसको भी अटैच कर लेते हैं इसी तरीके से और पावर कर देता हूँ ऑन। ऑन आ चुका पैनल पे, टीवी पे लोगो भी आ चुका है, लेकिन इसमें एक अजीब सा फॉल्ट है। चलिए वो भी दिखा देता हूँ। ये देखिए वीडियो पे डॉट बनी आ रही है। तो इसके अंदर जो है वो पिक्चर की प्रॉब्लम है कि पिक्चर हमारी ओके नहीं है, डॉट बन के आ रही हैं। तो इस पे आप पिक्चर के लिए शॉर्ट में कुछ भी लिख सकते हैं। ये कार्ड एक ऐसे भाई के पास से मेरे पास रिपेयर को आए हैं जो अपने कार्डों को पूरी तरीके से अपने पास चेक कर लेता है और उसके बाद ये हमारे पास रिपेयर को आ गए। अब जब कोई अपने पास कार्ड चेक करेगा तो जाहिर सी बात है फॉल्टेड ही देगा और इसी फॉल्ट के हिसाब से ये सब मैं आपके साथ भी शेयर कर रहा हूँ कि इस तरह के फॉल्ट आपके पास भी आ सकते हैं, वीडियो ख़राब वाला, साउंड वाला या नो सिग्नल वाला। तो इस तरह का जब भी फॉल्ट आए तो आप उसमें अपनी तरफ से कोशिश करें आईसी बदलने की, क्योंकि मैंने कई बार आपको आईसी बदल के दिखाई है। अब मैं भी देखना चाहता हूं कि आप आईसी किस तरीके से बदल सकते हैं या आप कहां तक काम सीख चुके हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप सबके लिए एक मोटिवेशन का काम करेगी। मैं चाहता हूं कि आप लोगों का हौसला इसी तरह बढ़ता रहे और जिस तरीके से फॉल्ट मैंने आपको दिखाए हैं, चेक कराए हैं और कंफर्म भी कर दिया है कि भाई आईसी ख़राब है, आईसी चेंज करने पे ओके हो जाएगा। तो मैं भी चाहता हूं कि आप आईसी चेंज करें अगर आपके पास इस तरह कोई फॉल्ट आए और
ओके होने के बाद मुझे कमेंट्स बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर दें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।